हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ओवर यूट्यूब चैनल राहुल बीपीसी। सो गाइस, आज मैं बी का उच्चारण करने वाला हूँ। तो टू प्रोनाउंसिएशन द साउंड ऑफ बी, बी का उच्चारण अक्सर बी की ध्वनियाँ बी का उच्चारण करने के लिए स्वर रज्जु कंपन करते हैं। टू प्रोनाउंसिएशन द साउंड ऑफ बी और द लेटर बी, द वोकल कॉर्ड vibrate. The sound of the letters B is a plosive sound. तो बी अक्षर की ध्वनियाँ एक विस्फोट ध्वनि है, जिसमें कि मुंह में हवा भरकर फिर से उसे एक माइक्रो स्कैन के लिए होठों से रोककर और फिर थोड़े बल के साथ छोड़ा जाता है। बी की ध्वनि मुंह ध्वनि की तरह सुनाई देती है। तो सो गाइस, स्विच इज प्रोसीड बाय फिलिंग एयर इन द माउथ, होल्डिंग इट briefly by closing the lips and then releasing it with a slight force. The sound of B is similar to the boo sound. अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियो लाइक दिस।